टूथलेस और हिकअप का बॉन्ड था बिल्कुल लेजेंड जैसा। पर जब हिकअप बूढ़ा हो गया और एक दिन अचानक चला गया, तब टूथलेस का क्या हुआ? ड्रैगन्स की लाइफ होती है हम इंसानों से काफी ज्यादा लंबी। मतलब टूथलेस जिंदा था इवन आफ्टर हिकअप वाज गॉन, लेकिन वो दोस्ती, वो यादें, वो एक साथ बिताए पल टूथलेस कभी भी भूल नहीं सकता। और ये भी बोला जाता है कि टूथलेस ऑफ्टन फ्लाई करता था उन बाग के आसपास जहाँ पर उसने पहली बार हिकअप पे ट्रस्ट किया था, और वो वहाँ पर भी जाता है जहाँ पर उन्होंने आखिरी बार के लिए एक दूसरे को देखा था। पर अब हिडन वर्ल्ड में टूथलेस बन गया था लीडर, द प्रोटेक्टर। लेकिन तब भी टूथलेस के दिल में एक खाली जगह थी हिकअप के लिए।